खांसी के लिए हमें दवाइयाँ जो भी लेनी होती हैं, हम क्या करते हैं, कभी कभी खांसी हमारी बहुत पुरानी खांसी होती है और कभी होता है कि हमारी जो खांसी होती है वो मौसम की चेंज होने के अनुसार हो जाती है, यानी कि कभी मौसम चेंज होता है उससे भी खांसी हो जाती है, कभी किसी को बाहर से एलर्जी होती है, डस्ट, इन सब चीज़ों से भी खांसी हो जाती है। तो खांसी कई तरह की होती है। पुरानी खांसी होती है यानी कि काफ़ी टाइम पुरानी जो खांसी होती है उनका इलाज अलग होता है। जो हल्की फुल्की खांसी होती है यानी कि जो मौसम चेंज के अनुसार हो गई कभी, उनका भी इलाज हल्का फुल्का ही होता है, यानी कि उनका जो उनका होता है वो उनके लिए हमें अलग कुछ ट्रीटमेंट करना पड़ता है। और जो खांसी ऐसी होती है कि मतलब बहुत हुई, मौसम तबीयत खराब हुई, उससे खांसी होगी, उससे गला खराब हो गया, गले इन्फेक्शन हो गया, तो हर किसी का अलग अलग इलाज होता है। जैसे हमारी जो खांसी है, पहले तो हमें ये देखना होता है कि खांसी जो हमारी है वो किस टाइप की है। अगर हमारी जो खांसी है वो, वैसे खांसी दो तरह की होती है, एक होती है खांसी बलगम वाली और एक खांसी होती है हमारी सूखी खांसी। अगर बलगम वाली खांसी है, बलगम मतलब कफ वाली खांसी, यानी कि आपके खांसी में गले में खड़खड़ की आवाज़ होती है, आपके काफ़ी कफ है और आपके कफ है और बलगम वाली खांसी है, तो उसका इलाज अलग होता है। और अगर आपकी खांसी सूखी खांसी यानी कि पूरा कफ जो है आपके सूख चुका है और आपकी सूखी खांसी, तो उसका इलाज अलग होता है। जैसे वो अगर हल्की फुल्की खांसी है और थोड़ी मौसम के अनुसार हो गई है या फिर किसी ऐसी बाहर से डस्ट वगैरह या किसी को एलर्जी हो, उससे हल्की फुल्की ऐसे खांसी हो जाती है, तो इसका बहुत ही आसान उपाय होता है काली मिर्च। काली मिर्च जो होती है वो हर किसी घर में मिल जाती है, तो आपको काली मिर्च लेनी है। और काली मिर्च, अगर आपकी खुश्क खांसी यानी कि सूखी खांसी है तो आपको सिर्फ काली मिर्च लेनी है, साथ में लेना है आपको गाय का घी, क्योंकि जब सूखी खांसी होती है तो हमें काली मिर्च गर्म होती है और हमें उसको ऐसे नहीं लेना होता है। तो काली मिर्च को हम दरदरा कूट लेंगे, यानी कूटनी जो खल्लड़ होती है उसमें हम दरदरा कूटना है हमको, ना हमें बिल्कुल महीन नहीं करना है, पीसना नहीं है, और ना हमें मोटे मोटे दाने रखने हैं क्योंकि फिर हमें चूसने में दिक्कत होगी। तो उसको हम घी में, आधा चम्मच घी में लेंगे और उसको हमें काली मिर्च को हल्का भून लेना है। जब वो भुन जाए यानी कि हल्का से उसका कलर चेंज होता है, लाल सी हो जाए, उसको फिर हमें रख लेंगे और ठंडा करने के बाद उसको हमें फिर उसको मुंह में रखना है। मुंह में रखने के बाद आपको तुरंत नहीं लेनी होती है कि अंदर आपने ली और अंदर चली गई। खांसी की जो दवाइयाँ होती हैं वो हमें चूसनी होती हैं, तभी उसमें असर आता है और तभी हमारा गले का इन्फेक्शन भी खत्म होता है और तभी हमारी खांसी खत्म होती है। कोई भी दवाई हम तुरंत लेते हैं, उसको अंदर ले लेते हैं, तो वो हमारी खांसी की दवाई असर नहीं करती है। इसलिए खांसी की दवाई को धीरे धीरे लेना चाहिए और गले में कम से कम वो गले तक पहुंचे, तभी उसका गले का इन्फेक्शन खत्म होगा, क्योंकि जो खांसी होती है वो गले से ही होती है, गले से ही हमारी आवाज़ उसमें इन्फेक्शन होता है और आवाज़ भी हमारी खांसी में कम हो जाती है और खड़खड़ सी आने लगती है। तो दवाई को एक उस तरह से बन जाएगा ये मलहम टाइप का, उसको हम गले में रख और मुंह में रख लेंगे, उसको हम चूसते रहेंगे आधा घंटे तक। आप आधा पौने घंटे तक उसको चूसते रहिए और उसके बाद उसको आप चाहें तो उसको फिर आधा पौने घंटे बाद अंदर ले लीजिए। कोई भी खांसी की दवाई लेने के बाद पानी भी नहीं पीना होता है, पानी पीने से उसका असर भी खत्म हो जाता है, इसलिए हमें सिर्फ दवाई लेने के बाद उसको चूसना होता है। और फिर इसीलिए अगर आप कुछ खाना पीना नहीं है तभी दवाई लेनी चाहिए, यानी कि अगर आप खाना खा चुके हैं तो खाने के आधा पौने घंटे तक बाद पहले आप गले को साफ करिए, यानी कि गले को गर्म पानी से पूरा साफ कर लीजिए, इससे गला जो है हमारा बिल्कुल साफ हो जाए। फिर आप उसमें खांसी की दवाई जो मैंने आपको बताई उसको आप मुंह में रख लीजिए और उसको चूसते रहिए, इससे गले का इन्फेक्शन भी दूर होगा और हमारा जो गला है वो भी सही हो जाएगा, इसी तरह असर करेगी। और अगर आपकी खांसी बलगम वाली है तो बलगम वाली खांसी में वैसे ही कफ ज़्यादा होता है, यानी कि म्यूकस ज़्यादा होता है, और उसमें हमें काली मिर्च को ऐसे ही लेना है, यानी कि दरदरा कूटने के बाद तवे में हल्का सा भून लेंगे और फिर उसको हम ऐसे ही मुंह में रखेंगे और उसको चूसते रहेंगे और आधा पौना घंटे तक उसको चूसने के बाद उसको हम अंदर ले सकते हैं। तो ये मैंने जो बताई है आपको खांसी का इलाज, ये है हल्का फुल्की जब खांसी हो जाती है तब हम ले सकते हैं, या फिर वैसे कभी थोड़ी बहुत खांसी वासी हो गई, गले में इन्फेक्शन हो गया इसलिए। वैसे गले में इन्फेक्शन के लिए सबसे अच्छा अदरक होता है, आप अदरक को लीजिए और अदरक को मुंह में ऐसे ही, अगर आप चाहें तो उसको हल्का सा फ्राई कर सकते हैं और नहीं फ्राई करना चाहें तो आप गले में ऐसे ही अदरक के पीसेस को रख लीजिए और उसको चूसते रहिए, तो उससे भी हमारी गले के इन्फेक्शन खत्म हो जाता है और हमारी खांसी में काफ़ी आराम मिल जाता है। अगर हल्की फुल्की ऐसे ही जो छोटी मोटी खांसी हो जाती है, गले में खराश हो जाती है, गले में इन्फेक्शन हो जाता है, वैसे भी सबसे अच्छा होता है पानी। पानी जब भी आपके गले में इन्फेक्शन है या आपको गले में खराश सी हो रही है और आपकी आवाज़ बंद हो
गई है, गले से कभी कभी हमारी आवाज़ निकलती है, तो पानी लीजिए, 1 गिलास पानी लीजिए और 1 गिलास पानी को खूब उबाल लीजिए। जब वो 1 गिलास पानी का 1/4 रह जाए, उस पानी में आप थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाइए और सेंधा नमक को उस पानी में डाल के गरारे करिए, जो हम करते हैं गरारे। लेकिन गरारे हम क्या करते हैं कि पानी को हल्का सा गुनगुना किया, उसमें नमक डाल के और उससे गरारे कर लिए, उससे कोई असर नहीं होगा। पानी को हमेशा पहले बॉयल करिए। बॉयल करने के बाद एक पानी को बॉयल करने के बाद जब वो 1/4 या हाफ रह जाए, यानी कि खूब अच्छे से उबल जाए, उबलने के बाद ही पानी जो है वो गरारे में काम आता है। और फिर उसके बाद उसमें नमक डाल के तब गरारे कीजिए, तब गले का सारा इन्फेक्शन खत्म हो जाएगा और खांसी अगर हल्की फुल्की है तो उसमें काफ़ी आराम भी मिलता है। अब जैसे कि मैंने बताया, काली मिर्च को हमें लेना है। काली मिर्च ली है मैंने यहाँ पे, हमें यहाँ पे 5-6 दाने लेने हैं। इनको हमें हल्का दरदरा कूट लेना है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे 5-6 दाने ले लेंगे हम एक बार के लिए। 6 दाने ले लिए हैं और इनको हम इसमें डाल के हल्का दरदरा कूट लेंगे। जैसे कि मैंने कि बताया आपको हल्की फुल्की खांसी के लिए। तो ये मैंने कूट लिया है और देखिए ये बते दरदरी कूटी है मैंने, बिल्कुल महीन नहीं पीसना है। अब इसको हम तवे में फ्राई करेंगे। काट लिया है मैंने और इसमें हम डालेंगे काली मिर्च जो हमने कूट के रखी हुई थी। और अगर आपको बलगम वाली खांसी है जैसा मैंने बताया, तो आप इसमें आधा चम्मच घी डाल लीजिए और इसको फ्राई कर लीजिए। क्योंकि मैंने काली मिर्च यहाँ 5-6 ही ली है, क्योंकि काली मिर्च काफ़ी गर्म भी होती हैं और ज़्यादा हम नहीं कर सकते क्योंकि फिर वो तीखी बहुत लगेगी, इसलिए थोड़ी दवाई हमें लेनी है साथ में। तो इसको हमें फ्राई कर लेना है। हल्का सा जब फ्राई कर लें, ये बिल्कुल भुन जाए अच्छी तरह से, जब भुन जाएगी तब इसको हम मुंह में रख लेंगे और इसको चूसते रहेंगे। कम से कम आधा पौना घंटे इसको अच्छी तरह चूसेंगे, जिससे हमारा जो गला है उनका इन्फेक्शन भी खत्म हो। और जब ये जाएगी धीरे धीरे, जब हमारे गले में ये इसकी जो तीखा और जो गर्माहट जो इसकी गर्म होती है वो जब जाएगी, तो हमारी इससे खांसी धीरे धीरे ठीक होने लगेगी। ये नहीं कि मैं आपसे कह रही हूँ कि एक बार ही आप लेंगे और आप एक बार में ही ठीक हो जाएगी, क्योंकि खांसी को दवाई को काफी टाइम तक लेना पड़ता है। काफी टाइम का मतलब है कम से कम 8-10 दिन तक लेना पड़ता है, तब जाके ठीक होती है। कि ये सोचिए आप एक दिन में ठीक हो जाए तो नहीं। तो ये अच्छी तरह से भुन चुकी है, यानी कि फ्राई हो गई और हमारी दवाई तैयार है बलगम वाली खांसी के लिए। अगर खुश्क खांसी है तो आप इसमें आधा चम्मच गाय का घी मिलाएंगे। गाय का घी नहीं है तो आप कोई भी देसी घी ले सकते हैं। और इसको हमें रखना है, मुंह में चूसना है, कोई पानी नहीं पीना है और पानी भी नहीं पीना है और ऐसे ही चूसना है। ये तो हो गई हल्की फुल्की खांसी के लिए जो मैंने बताया आपको, या कभी एलर्जी से किसी को खांसी वोसी हो जाती है, वो हल्की फुल्की खांसी के लिए। जो मैंने काली मिर्च का बताया था उसके साथ ही हमको ये भी लेना है, क्योंकि जब खांसी है और गले में इन्फेक्शन भी हो जाता है और खड़खड़ की आवाज़ भी आ रही है, यानी कि पुरानी खांसी नहीं है, तो उसके साथ सिर्फ काली मिर्च अगर हम लेंगे तीनों टाइम या 4 बार आप अगर ले रहे हैं, तो उससे थोड़ा सा साथ में भी कुछ और भी लेना पड़ेगा, इससे ही हमें आराम मिलेगा। सिर्फ काली मिर्च से आराम नहीं मिलेगा। तो साथ में हमें लेना है अदरक और शहद, यानी कि अदरक को हम घिस के उसका रस निकालेंगे। आधा चम्मच रस ले दीजिए और उसमें डाल लीजिए 1 चम्मच शहद और इसको मिला के चाटना है। वैसे जैसे मैंने आपको बताया, मतलब सिप करके थोड़ा लेना है, जिससे वो गले में जाए और हमारे मुंह में रहे और आधा घंटे तक रहे। तो उसका हमें वो गर्माहट मिले, उसका रस मिले, तीखापन मिले, जिससे हमारी खांसी में आराम मिले। एक साथ पी के और इसको लेकर एक साथ पानी नहीं पीना है अंदर, तो बहुत ही आसान है निकालना। अदरक को हमें कद्दूकस करना है, जैसे हम नॉर्मल कद्दूकस कर लेते हैं अदरक को। अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है और अभी हमें इसका निकालना है रस। तो इसको हमें अदरक को लेंगे और इसका हमें रस निचोड़ लेंगे। आधा चम्मच ही हमें लेना है। अगर आप ज़्यादा ले सकते हैं तो 1 चम्मच अगर रस ले रहे हैं तो आप उसमें शहद थोड़ा ज़्यादा डाल लीजिए, क्योंकि तीखेपन की वजह से आपसे नहीं लिया जाएगा। और अगर आप ले सकते हैं तो आप इसको ऐसे भी ले सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं। शहद में इसलिए बता रही हूँ जिससे आपको ज़्यादा तीखा ना लगे। इसको हम निकाल लेंगे। ये कम से कम 1 चम्मच के बराबर हमारा रस निकल आया है अदरक का। और 1 चम्मच निकला है तो 1 ही चम्मच इसमें आप शहद डाल लीजिए। आप चाहें तो थोड़ा शहद ज़्यादा भी कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं करेगा शहद, और आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं। मतलब आप अपने उसके अकॉर्डिंग कि आपको तीखा अगर ज़्यादा लग रहा है, आपसे नहीं लिया जा रहा है, उस हिसाब से मैं बता रही हूँ आपको शहद डालना। लेकिन ये बहुत ही अच्छी दवाई है। अगर आप इसको 2 बार इसको ले लीजिए
3 बार काली मिर्च ले लीजिए या 2 बार काली मिर्च ले लीजिए, 3 बार इसको ले लीजिए, क्योंकि खांसी की दवाई को असर, खांसी ठीक होने के हमें कम टाइम चाहिए होता है और हमारा एक बार में खांसी ठीक नहीं होती है और अलग अलग थोड़ा सा चेंज करके सिर्फ काली मिर्च लेने से खांसी कहा जाए, सिर्फ काली मिर्च आप सारे दिन 4-5 बार लेंगे, उसके साथ अगर आप ये लेंगे तो आपकी खांसी में बहुत जल्दी फर्क पड़ेगा। और जो अदरक होता है उससे गले के इन्फेक्शन भी ठीक हो जाती है। जैसे मैंने आपको बताया कि सिर्फ अदरक ही लें और आप अदरक को ही चूस लें तो उससे गले का सारा इन्फेक्शन खत्म हो जाएगा, क्योंकि खांसी जो होती है वो इन्फेक्शन की वजह से ही होती है। और जैसे ये हो गया अदरक का। और साथ में हमें विटामिन सी लेना बहुत जरूरी होता है जब भी खांसी होती है। तो खांसी में विटामिन सी लेने के लिए आप चाहें तो आंवला का रस ले सकते हैं। अगर आंवला का रस नहीं है तो आंवला का चूरन होता है वो ले लीजिए। जैसे कि आंवला का चूरन है, इसको आप ले लीजिए आधा चम्मच, आधा चम्मच आप पानी के साथ, हल्का गुनगुना पानी यानी कि थोड़ा पानी के साथ आपको लेना है। आधा चम्मच, अगर आप चाहें तो 1 चम्मच भी ले सकते हैं। सुबह और शाम खाली पेट लेना है आपको और गर्म पानी के साथ, यानी कि गर्म पानी ये नहीं कि आपको 1 गिलास पीना है, थोड़ा सा, अगर आप आधी चम्मच ले रहे हैं तो आपको थोड़ा सा गर्म पानी के साथ इसको अंदर फाक लेना है, पी लेना है। तो ये हो गया हमारा हल्की फुल्की खांसी हो रही है या कुछ भी हो रहा है, इन्फेक्शन हो रहा है उस वजह से। अब जैसे बहुत पुरानी खांसी है और काफी टाइम पुरानी है वो खांसी, कि आपने कई इलाज कर लिए वो सही नहीं हो रही, तो उसके लिए मैं आपको बताऊंगी बहुत ही कारगर उपाय है और बहुत ही आसान और बहुत सस्ता, और ऐसी चीजें उसमें जो आपको घर में आसानी से मिल जाएंगी और आप करके देखिएगा, उससे आपकी खांसी जरूर ठीक हो जाएगी। लेकिन आप सोचे कि वो 2 दिन में ठीक हो जाएगी, नहीं, उसके लिए आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, तब आपकी खांसी जो है, क्योंकि अगर काफी पुरानी खांसी है और काफी पुरानी नहीं है तो काफी टाइम से है, जो हर इलाज करने के बाद भी ठीक नहीं हुई है, तो ये वाला इलाज करने से बिल्कुल ठीक हो जाएगी। दूसरा जो मैं बताऊंगी आपको खांसी के लिए, बहुत ही पुरानी खांसी हो या काफ़ी टाइम से खांसी और आपको सही नहीं हो रही है, तो ये उपाय बहुत ही कारगर है, बहुत ही आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी अगर आप ये लेंगे। मैं, क्योंकि जब ऐसा होता है खांसी बहुत टाइम की होती है और जब ये सही नहीं होती, मैंने काफ़ी लोगों को ये उपाय बताया है जिनकी काफ़ी टाइम से खांसी थी और पुरानी खांसी थी, उन्होंने सारी दवाइयाँ कर ली, उनको कुछ फर्क नहीं पड़ा। तो इस उपाय से बहुत ही जल्दी ठीक भी हो जाएगी और आपको काफ़ी आराम भी मिलेगा। और इसको उपाय को करने के लिए मैंने को लेना है, यहाँ पर हमने शहद लिया है, यहाँ पे 4 चम्मच शहद लेना है। साथ में हम लेंगे यहाँ पे नींबू, यहाँ 3 चम्मच नींबू का रस लेना है। 2 चम्मच हमें यहाँ अदरक का रस लेना है। यहाँ पे हमें लेने हैं 7 पत्ते तुलसी के और 7-10 काली मिर्च लेनी है। जैसे हमने पहले दरदरी कूटी थी वैसे ही लेनी है। तो पहले हम काली मिर्च 7 या 10 जितनी भी आप ले सकते हैं, मतलब आप इसको तीखा आप जितना पसंद करते हैं। तो मैंने यहाँ पे काली मिर्च ले ली है, यहाँ पे 8-9 काली मिर्च ली हैं और इसी में हम डाल देंगे तुलसी के पत्ते साथ। इनको थोड़ा सा हम वो कर देंगे, पीस, थोड़ा सा कूट लेंगे, जिससे हमें मलहम बनानी वो बन जाएगी। तो मैंने यहाँ पे 7-8 पत्ते तुलसी को, उनको हमें थोड़ा सा ये इस तरह से हमने कूट लिया है। इसको अब हम निकाल लेंगे। थोड़ी तुलसी भी जो है वो भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी जब हम इसको हल्का सा कूट लेते हैं। और इसमें हमें डालना है 4 चम्मच शहद का रस निकालने के लिए। उसी तरह से हम इसको कद्दूकस करेंगे। अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया और उसी तरह से हमें इसका रस निकालना है। तो हमें यहाँ पे लेना है 3 चम्मच, 2 चम्मच अदरक का रस लेना है और 3 चम्मच नींबू का रस लेना है। तो हम रस निकाल लेंगे इसका दबाते हुए। एक चम्मच हो गया। इसी तरह से हम 1 चम्मच और निकालेंगे। पूरा 2 चम्मच हो जाएगा, क्योंकि हमने आधी चम्मच भी ली है। तो ये 2 चम्मच हमारा अदरक का रस हो गया। अब हमें निकालना है नींबू का रस। नींबू को काट लिया है और इसी में ही मैं निकाल रही हूँ। इसका रस निकाल लेंगे नींबू का।
नींबू का रस निकल आया है और अब इसमें हम 3 चम्मच डाल देंगे। तीन चम्मच हमने इसमें नींबू का रस डाल दिया और हमें यहाँ पे डालना है 2 चम्मच 4 चम्मच शहद डालनी है। चार चम्मच शहद हो गया और हमें अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा तैयार हो गया है और अब हमारा ये बिल्कुल पीने के पी भी सकते हैं आप इसको, लेकिन आपको वैसे ही थोड़ा थोड़ा इसको सिप सिप करके थोड़ा सा लेंगे, इसको मुंह में रखना है अच्छी तरह से। उसके बाद फिर थोड़ा सा लेंगे, फिर मुंह में रखेंगे और इसको आपको 2-3 बार ले सकते हैं। मतलब ये ज़्यादा बनाया है हमने इसको 2-3 बार लेने के लिए, एक बार में नहीं लेना है सारा। तो 1 चम्मच ले लिया आपने, उसके बाद 1 चम्मच 1.5 चम्मच ले सकते हैं आप। फिर आपको जब तो काली मिर्च का अगर काली मिर्च का भी कर रहे हैं और अगर आप नहीं कर रहे हैं सिर्फ इसका कर रहे हैं तो आप इसको 3-4 बार ले सकते हैं, 1-1 1.5 चम्मच करके। तो ये मैंने थोड़ा ज़्यादा बताया है, इसको आप बना के रख भी सकते हैं और नहीं तो आप तुरंत भी बना के पी सकते हैं। खांसी की जो दवाई है बिल्कुल बन के तैयार हो गई है और आप बहुत ही कोई भी पुरानी खांसी हो या आप काफ़ी टाइम से खांसी आपकी सही नहीं हो रही तो दवाई बहुत ही अच्छी है और आप इसको ज़रूर इसको बनाकर इसको लीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क खुद लगेगा, आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसको लेने से 8-10 दिन आपको ही लेना पड़ेगा और करना पड़ेगा और आपकी खांसी तुरंत ठीक हो जाएगी। आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा क्योंकि बहुत ही कारगर उपाय है और करने से ही पता चलता है, किसी के कहने से नहीं पता चलता, क्योंकि खांसी की इतनी सारी दवाइयाँ हैं, लोगों ने बता रखी ये ले लो वो ले लो ये ले लो वो ले लो, तो हर किसी पे पता नहीं चलता कि कौन सी दवाई सही है। लेकिन मैं भी आपसे ये कहूँ कि मेरा उपाय जो बता रही हूँ बहुत ही है, अच्छा उपाय है, लेकिन आप खुद करेंगे तो आपको पता चलेगा क्योंकि मैंने इस दवाई से काफ़ी लोगों की खांसी मैंने बताया है और सही होगी, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ। तो आप एक बार ज़रूर बनाइएगा और इसको ज़रूर यूज़ करिएगा और साथ में लेकिन आपको विटामिन सी ज़रूर लेना पड़ेगा, यानी कि आंवला का चूरन आपको सुबह शाम और अगर आप ले सके तो 3 बार लीजिए इसको, आधा चम्मच आपको विटामिन सी ज़रूर लेना पड़ेगा साथ में, क्योंकि खांसी की दवाई में विटामिन सी लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और उसको गर्म पानी के साथ आधा चम्मच आप गर्म पानी के साथ इसको ले लीजिए। तो मैंने आपको आज बताया कि पुरानी खांसी हो या हल्की फुल्की खांसी हो उसका उपाय बहुत ही आसान उपाय बताया और सारी चीज़ें हमें घर पे बहुत ईजिली अवेलेबल होती हैं। और आप मुझे ज़रूर बताइएगा अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, कमेंट करके। ऐसी वीडियोस ऐसी ही जानकारियाँ मैं आपको आगे भी देती रहूँगी। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।